أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام كل يوم لا يوصي الله فهو عيد بہرحال عید کی آپ سب کی خدمت میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کو اور آپ کی فیملی کو تمام گھر والوں کو بہت بہت مبارک ہو خصوصاً مولانا امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں تبریک اور تہنیت عرض کرتا ہوں عید کا مہینہ بہرحال برکتوں کا مہینہ رحمتوں کا مہینہ یہ ماہ شوال بہرحال جو کہ عید کا دن ہے بہت ہی رحمتوں کا دن کہا گیا ہے بہت ہی برکتوں کا دن کہا گیا ہے اور عید کے لیے ضروری نہیں ہے کہ انسان نئے کپڑے پہنے تبھی اس کے لیے عید ہو بلکہ مولانا امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم کی آقا کی جو حدیث ہے کہ مولانا نے ارشاد فرمایا ہے کہ ہر وہ دن جس دن انسان گناہ نہ کرے وہ اس کے لیے عید کا دن ہے یعنی اس سے اب واضح ہو گیا کہ یعنی ہر دن ہم اپنا عید کا دن بنا سکتے ہیں ہر دن اپنے عید منائی جا سکتی ہے ہر دن کو اپنے ہم عید کی طرح خوشحال کر سکتے ہیں جس دن بھی ہم نے گناہ نہ کیا معصیت پروردگار نہ کی اس کا مطلب یہ سمجھ لیجیے کہ اس دن ہمارا جو ہے سب سے اچھا دن گزرا ہے اکثر ہوتا ہے بیشتر دیکھا جاتا ہے کہ بہرحال عید کے دن لوگ اور زیادہ گناہ کرتے ہیں عید کے دن اور زیادہ گناہ لوگ کرتے ہیں یہ دن جو کہ معصیت خدا سے دور ہونے کا دن ہے پورے مہینے انسان روزہ رہتا ہے اعمال اچھا کرتا ہے لیکن اس دن جو ہے ساری چیزوں سے تمام قید و بند سے جو ہے باہر نکل آتا ہے جیسے لگتا ہے کہ بالکل آزاد کر دیا گیا نہیں عزیزو اس دن کو مبارک ہے اور زیادہ مبارک بنانا چاہیے بابرکت ہے اور زیادہ بابرکت اس دن کو ہمیں بنانا چاہیے معصومین نے جو چیزیں ارشاد فرمائی ہیں جو فرمودات ہے ان چیزوں پر عمل کرنا چاہیے اہل بیت اطہار نے جو چیزیں ہمیں بتائی ہے ان چیزوں پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے عید کے دن جو سب سے زیادہ ایک تاکید اور بھی ہے کہ اس دن صلہ ارحام کا بجا لانا ویسے ہمیشہ صلہ رحم کو بجا لانا لیکن عید کے دن جو ہے اور زیادہ ہی صلہ رحم بجا لانا اور زیادہ ہی صلہ رحم بجا لانا اپنے عز و اقارب رشتہ دار جان پہچان والے ان سب سے ملنے جلنے جانا ان سب سے ملاقات کرنے کے لیے جانا عید کے لیے بہرحال بہت سے اعمال جو کہے گئے ہیں ان میں سے بہرحال یہ پہلی رات جو ہے اس کی راتوں کے اس کے شب میں بابرکت یہ رات ہے کہ اس میں کچھ اعمال بیان کیے گئے ہیں کہ یہ رات انتہائی بابرکت ترین راتوں میں سے اس رات کا شمار کیا گیا ہے اس رات کا بابرکت ترین راتوں میں سے شمار کیا گیا ہے کہ جس کے لیے کہا گیا ہے کہ اس مہینے کے اندر بہرحال جتنا ممکن ہو توبہ استغفار تو کیا ہی جائے اور نیکی خیر و خیرات کے لیے بھی کہا گیا ہے جو اس رات کے لیے شب عید کے لیے جو یہاں پر کہا گیا ہے شب عید کے لیے کہا گیا کہ یہ روایتوں میں بہت ہی بافضیلت ترین راتوں میں یہ رات ہے کہ پوری رات اگر عبادت میں میسر ہو گزارا جائے شب یعنی شب بیداری کی جائے پوری رات عبادت کی جائے اور جناب رسول خدا سے روایت ہے کہ یہ رات مرتبے میں شب قدر سے کچھ کم نہیں ہے یعنی جس طرح سے شب قدر کے لیے کہا گیا ہے اور اتنی زیادہ تاکید کی گئی ہے تو کہا گیا شب قدر سے کچھ کم نہیں ہے جیسے شب قدر اسی طریقے سے یہ رات بھی ہے اس میں کچھ اعمال بتائے گئے ہیں جو اعمال انجام دینا ہے کہ شب عید میں اعمال انجام دینا اس میں ہے کہ غروب آفتاب کے وقت غسل کا کرنا تاکید کی گئی ہے بڑا ثواب ہے غروب آفتاب کے وقت اور اس کے بعد دوسری چیز جو اس میں نقل کی گئی ہے کہ شبیداری یعنی نماز اور دعا اور استغفار میں تمام رات جگ کر گزارنا کیونکہ یہ نتیجے کی رات ہے یہ نتیجے کی رات ہے ایک مہینہ انسان روزہ رہا ہے ایک مہینہ تمام چیزوں سے اس نے دوری اختیار کی تو اس کو جو ہے یہ جتنا ہو سکے تسبیح و تحلیل و استغفار کرے اور پروردگار سے معبود سے طلب کرے اپنے گناہوں کی بہرحال مغفرت تیسری چیز ہے کہ نماز مغرب اور عشاء اور نماز فجر یہ دونوں کے درمیان یعنی مغرب کے بعد سے تکبیر کا کہنا یہاں پر تکبیر کا کہنا استحباب میں ہے کہ نماز مغرب کے بعد بہرحال یہ تکبیروں کو کہا جائے یہاں پر تکبیر ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر
अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द अल्हम्दुलिल्लाह अला मा हदाना वलहु शुक्र अला मा औलाना। इस तकबीर को जितना ज्यादा तकरार कर सकते हैं तकरार किया जाए, और नमाज मगरिब के फराइज और नाफिला के बाद अपने दोनों हाथों को बुलंद कर ले, दोनों हाथों को उठाए। और ये दुआ जो कि मफाती के अंदर भी नकल की गई है और बहुत सी किताबों में, कि इस दुआ को पढ़ा जाए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या जल मन्ने वत्तौल या जल जूदे या मुस्तफा मुहम्मदिन व नासिरहु सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन वाग़फिर ली कुल्ल ज़न्बिन अहसैतहु व हुवा इंदका फी किताबिन मुबीन। इस दुआ को हाथ उठाकर इसको पढ़ा जाए, और उसके बाद यह है कि सजदे में जाकर सजदे में चला जाए, और जाने के बाद 100 मरतबा सजदे में जाने के बाद कहे अतूबो इलल्लाह, सजदे में चला जाए और 100 मरतबा अतूबो इलल्लाह अतूबो इलल्लाह इसको कहने के बाद जो भी हाजत है अपनी उस हाजत को वहां पर मांग लिया जाए, आपकी जो भी हाजत है उस हाजत को वहां पर तलब कर लिया जाए। इन दुआ में अपने जमाने के इमाम को न भूले, और जो मरीजी बीमारियां दुनिया भर में है, वबाएं हैं, परेशानियां हैं, तमाम मोमिनीन के लिए, तमाम हजरात के लिए, बहरहाल वो इंशाल्लाह उनके लिए भी जो है दुआ की जाए। फिर उसके बाद शेख ने यहां पर रवायत किया कि नमाज मगरिब से फरागत के बाद सजदे में जाए और ये पढ़े या जल हौले या जल तौल या मुस्तफा मुहम्मदिन व नासिरहु सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन वाग़फिर ली कुल्ल ज़न्बिन अज़नबतहु व नसैतहु अना व हुवा इंदका फी किताबिल मुबीन। इसको सजदे में जाकर वहां पर पढ़े, फिर उसके बाद 100 मरतबा अतूबो इलल्लाह सजदे में कह के और अपनी हाजत को तलब की जाए। और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए ताकीद की गई है, इस रात में इमाम हुसैन सलाम की ज़ियारत के पढ़ने की बहुत ताकीद की गई है, कि जो बहरहाल और दुआ का भी यहाँ पर पढ़ना है कि जो शबे जुमा के आमाल में मजकूर है उसको देख लीजिएगा, या दायमल फ़ज़्ल इला आखिर के 10 मरतबा उस दुआ को यहाँ पर पढ़ा जाए। फिर उसके बाद यहाँ पर है कि 10 रकात नमाज पढ़े, कि जिसका जिक्र माह रमजान की आखिरी शब के आमालों में हो चुका है उसमें आप देख लीजिएगा वो कौन से जिक्र किए गए, और एक नमाज की जो खास ताकीद के 2 रकात नमाज है, एक 2 रकात नमाज है कि जो नियत करेंगे कि नमाज में पढ़ता हूँ शबे आयद की या आखिर माह रमजान करे शबे आयद का, पहला माह शवाल का पहला दिन वही शुरू होने वाले, 2 रकात पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ कुर्बत अल्लाह सूरह अलहम्द, अलहम्द के बाद यहाँ पर है 1000 मरतबा सूरह तौहीद, बल्कि ये एक रवायत है कि 1000 नहीं बल्कि 100 मरतबा है, 100 मरतबा सूरह तौहीद पहली रकात है, एक अलहम्द और 100 मरतबा तौहीद दूसरी रकात में, सूरह अलहम्द के बाद 1 मरतबा फकत यहाँ पर सूरह तौहीद को यानी कुल हुवल्लाह को पढ़ा जाएगा। उसके बाद सजदे में सर रखे और सर रखने के बाद कहे यहाँ पर 100 मरतबा अतूबो इलल्लाह अतूबो इलल्लाह कहे, और फिर उसके बाद है कि उसी सजदे में कहे या ज़लमन्ने वल्जूद या ज़लमन्ने वत्थौल या मुस्तफा मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन वफ़अल भी कज़ा कज़ा, कि यहाँ पे अपनी हाजत को जो भी हाजत को हो अपनी हाजत को यहाँ पर अंजाम दिया जाए, अपनी हाजत को मांगा जाए। ये तो रात के अमाल थे, ये रात के यानी शबे आयद के अमाल है, ईद के दिन का भी एक मुख्तसर अमाल बहुत ज्यादा है कि एक मुख्तसरन मैं याद करूँ कि ईद के दिन जो है इस दिन के लिए जो है अमालों में जो नकल किया गया है कि नमाज फज्र के बाद से लेकर और नमाज ईद के बाद वो तकबीरें जो कही गई हैं उस वक्त तक यानी फज्र तक जो है उन तकबीरों का जो जिक्र हो चुका है तकबीरें कहे। दूसरे एक दुआ को जो कि सैयद ने रवायत किया उसे नमाज फज्र के बाद पढ़े, और यहाँ पे शेख का फरमान है कि नमाज ऐद पढ़ने के बहरहाल नमाज ऐद पढ़ा जाए, पढ़ने के बाद उस वक्त जो है वहां पे एक दुआ नकल की गई है ईद की नमाज के बाद उसको पढ़ा जाए अल्लाहुम्मा इन्नी तवज्जहतु इलैका बिमुहम्मदिन व इमामी इला आखिर, ये दुआ को नकल किया गया, इस दुआ को पढ़ा जाए। और ये भी ताकीद की गई कि जिस वक्त आप नमाज ईद के लिए निकल रहे हैं ईद के दिन तो आप वहां पर फितरा का पैसा आप निकाल के जाए, कि बहरहाल वो फितरे का मसाइल जो कि जुदा है फितरे के मसाइल की, वहां पे आप फितरे का पैसा जो आपके घर के अफराद हैं नमाज से पहले, बल्कि बात यह है कि महाराजे ने अक्सर इजाजत भी दी है कि मगरिब के टाइम भी आप निकाल सकते हैं, यानी कल ईद है तो आज रात में भी आप निकाल सकते हैं। और बहरहाल वो 3 किलो बहरहाल अनाज जो रहेगा जो आपके यहाँ जो ज्यादा चल रहा है
गेहूं आटा जो भी बैराल चावल जो खाते हैं तो उसको या वो निकाला जाए या उसकी कीमत निकाला जाए जो बैराल फितरे के मसाइल में है उस चीज को निकाला जाए। और बैराल वो एक साख यानी वही तकरीबन 3 किलो कुछ ग्राम बनता है, 3 किलो कुछ छटांग बनता है। बैराल उससे थोड़ा ज्यादा ही निकाल दिया अगर बौरा यानी बेहतरियों को अगर ज्यादा निकाल दिया बैराल थोड़ी सी अगर चीज उसमें पड़ जाएगी तो आपके अजर में अस्वाब में इजाफा ही हो जाएगा। बहरहाल यहाँ पे इस चीज की ताकि सूरे आला के अंदर भी की गई है यानी फितरा और जकात के लिए, जैसा कि उसमें कद अफलहा मन तज़क्का व ज़कर इस्मा रब्बिही फसल्ला, तो उसमें यहाँ पे ताकीद क्योंकि की गई है यहाँ पर यानी ज़कात फितरे की और नमाज़ इससे पहले निकालने के लिए उसके यहाँ पे ताकीद की गई है। बहरहाल उस दिन जो है गुस्ल का करना, रोजे है गुस्ल का करना सुबह के टाइम, यानी आप जिस वक्त जा रहे हैं ईद की नमाज से पहले गुस्ल का करना बेहतर है कि तुलुए आफ्ताब के बाद ही किया जाए, तुलुए आफ्ताब के बाद। और इसके लिए ये कहा गया है कि ईद का जो गुस्ल किया जाए बहती नहर में हो, अगर नहर में हो तो बेहतर है और अगर नहर ना हो तो बहरहाल ये गुस्ल छत के नीचे मुस्तहब या मुनासिब है कि गुस्ल जो है छत के नीचे, बहरहाल जैसे हमाम वगैरह आजकल बने हुए उसके नीचे इस गुस्ल को करना। और जिस वक्त गुस्ल किया जाए बहरहाल एक मुख्तसर सी दुआ है, उस दुआ को देख कर वहां पर पढ़ ले कि अल्लाहुम्मा ईमान अनबिका व तस्दीक अनबिकताबिका वइत्तबा सुन्नत नबीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि, और उसके बाद बिस्मिल्लाह पढ़कर बहरहाल गुस्ल शुरू कर दे। और उसके बाद जब पानी डाले तो वहां पे ये दुआ को पढ़े कि अल्लाहुम्मा जअलहु कफारतन लिज़ुनूबी व तहिर दीनी अल्लाहुम्मा अज़हिब अन्नी अन्यत दनसा, ये बहरहाल कह के और पानी को सर पे बहरहाल डाला जाए। उसके बाद लिखा है कि उमदा तरीन लिबास को पहना जाए, अच्छे साफ सुथरे कपड़े को पहना जाए, खुशबू को लगाया जाए और ईद की नमाज के लिए निकले। और यहाँ है कि ताकीद की गई है कि ईद की नमाज के लिए जिस वक्त जा रहे हैं पहले अफ्तार करके जाए, खजूर है या दूध है या कोई मिठाई हो उससे किया जाए। बल्कि यहाँ पर बल गए शेख ने, यहाँ पर शेख मुफीद जो फरमाते हैं कि अफ्तार में थोड़ी सी अगर खाके शिफा हो मौजूद हो तो हर बीमारी के लिए है, खजूर रहे खाके शिफा रहे ये हर बीमारी के लिए जो है बहरहाल ये बहुत ही निहायत मुफीद और फायदेमंद है। और बहरहाल जब नमाज ईद के लिए बहरहाल तैयार हो तो जो सैयद इकबाल ने अपनी किताबों के अंदर जो दुआओं को नकल किया है कि उन दुआ को अबू हमजा सुमारी ने इमाम बाकी साहब से नकल किया है कि वो दुआ को बहरहाल पढ़ा जाए, जो रोजे जुमा में बहरहाल उसके आमाल में जो है निकल चुकी है उसको आप लोग वहां पर देख लीजिएगा कि वहां पे बहरहाल दुआ लिखी हुई है कि अल्लाहुम्मा मन तहय्यन फी हाज़ल यौम और तबन इला आखिर, इस दुआ को देख कर वहां पर पढ़ ले। और बहरहाल ईद की नमाज के लिए निकले, कहते हैं जब ईद की नमाज के लिए इंसान निकले तो बहरहाल जिस रास्ते से गया है वापसी में उस रास्ते से नए ताकीद की गई है कि जिस रास्ते से गया है उस रास्ते से दूसरे रास्ते से आया। और ईद की नमाज के लिए है ये बेहतर है कि ये खुले आसमान के नीचे पढ़ा जाए और जमीन पे जहाँ पढ़ी जा रही वहां पर फर्श वगैरह ना हो, लेकिन आजकल बहरहाल मुमकिन नहीं। ईद की नमाज हम ये मुस्तहब नमाज है, इमाम के जिस वक्त मौला जहूर फरमाएंगे तो उस वक्त ये वाजिब हो जाएगी, लेकिन वैसे ये नमाज जो है मुस्तहब है। और ये नमाज 2 रकात नमाज है, नियत करें नमाज आयद में पढ़ता हूँ, ये नमाज ईद में पढ़ती हूँ 2 रकात कुर्बतल्ला। सूरह अलहम्द है, सूरह अलहम्द के बाद सूरह सबह इस्मा और उसके बाद 5 कुनूत है कि कुनूत में वो मखसूस दुआ है कि अल्लाहुम्मा अलल किबरिया वल अज़मत वल जूद इला आखिर, ये दुआ को जो है 5 पहले रकात में है और 4 कुनूत बहरहाल दूसरे रकात में है। दूसरी रकात में सूरह अलहम्द के बाद सूरह वशम्स पढ़ा जाएगा, उसको पढ़ने के बाद बहरहाल नमाज खत्म हो जाएगी। और नमाज खत्म होने के बाद बहरहाल ये है कि खुतबे के लिए नकल किया गया है कि नमाज जमात जो पढ़ा रहा हो बहरहाल वो खुतबे के लिए है कि वो खुतबा जो है पढ़े जो पढ़ाया जा रहा है कि नमाज के लिए नकल किया गया है, बहरहाल जो पेश इमाम नमाज पढ़ा रहा है उस खुतबे को पढ़े। तो यहाँ पे बहरहाल अगर फरादा पढ़ा है तो खुतबे की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे एक नमाज के बाद एक दुआ के लिए ताकीद किया गया है, वो दुआ जो सहीफ़े कामिला में 46 नंबर दुआ है कि मुस्तहब है कि नमाज ईद ज़ेर आसमान पढ़ा जाए, उसके बाद ये दुआ जो है वहाँ पर बहरहाल इस दुआ को पढ़ा जाए। और दुआ पढ़ने के बाद बहरहाल दुआ की जाए, बहरहाल बहुत ही बाबरकत ये दिन है, बहुत ही मुकद्दस ये दिन है कि इस दिन की मुबारकबाद बहरहाल आप सभी हजरात की खिदमत में मैं पेश करता हूँ तहे दिल से कि मौला इंशाल्लाह आप लोग को मुबारक करें ये दिन अहले बैत अत्थहार चार नमाज़ीन, इस दिन को आप सब पे और आपकी फैमिलियों पे मुबारक करें। और खुदावंद आलम इस दिन के सदके में तुझे वास्ता देते हैं परवरदिगार, इस ईद के सदके में, इस शब ए ईद के सदके में, रोजे ईद के सदके में महबूद हम सब की जो मुश्किल गिरफ्तारियां उन्हें दूर कर दे,
जो मरीज और बीमार उन्हें सेहत इनायत कर दे, परवरदिगार पालने वाले अहले बैत यथार्थ के सदके में जो मकरूज हमके कर्जों को अदा कर दे। ये मेरे महबूब तुझे वास्ता देते हैं तेरे अहले बैत का, इस महीने का वास्ता देते हैं, जो मुसाफरीन हैं उन्हें अपने अपने वतन अपने अपने घर पलटना नसीब कर दे। पालने वाले तुझे वास्ता देते तेरे अहले बैत का, तुझे वास्ता देते चारदा मासूमीन का, तुझे वास्ता तेरे इन बरकतों के महीने का देते परवरदिगार, जो जो मरीज बीमार हैं घरों में हॉस्पिटलों में जहां कहीं भी खुदाया उन सबको जल्द अज जल्द सेहत इनायत कर दे। परवरदिगार पालने वाले तुझे वास्ता देते हैं चारदा मासूमीन का, महबूब जिनके भी दिलों में हज ज़ियारत की तमन्नाएं हैं उन्हें मासूमीन की ज़ियारत नसीब कर दे। ये परवरदिगार हमारे जमाने के इमाम का ज़हूर कर दे, मौला का ज़हूर हम सब के लिए बायस आफियत और रहमत करार दे। और बहरहाल जिस तरह हमेशा आपने खुद बहरहाल यही करता हूँ, याद किया करता हूँ, उम्मीद है कि आप भी इस हकीर को दुआ में याद रखिएगा, इंशाल्लाह मैं भी दुआ को रहूंगा। चले जैसे बहरहाल अभी इस वक्त आप सबसे मुलाकात हुई, इंशाल्लाह और किसी वक्त किसी मौके पे आप सबसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत चाहते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।